गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो वी आर डिस्कसिंग वीआरएस इन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया फॉर लास्ट टू डेज एंड फ्यू वीडियोज आई हैव क्रिएटेड ऑन दैट एंड आई हैव मेड ए प्ले लिस्ट ऑल्सो. दिस लिंक ऑफ प्ले लिस्ट इज अवेलेबल इन डिस्क्रिप्शन. यू कैन वॉच ऑल दिस वीडियोज टू हैव ए कंप्लीट व्यू. सम क्वेश्चंस आर ऑल्सो कमिंग ऑन दैट. And we are covering those questions through these videos. One question is, sir, whether the vacancies created out of this VRS will have impact on vacancies of SBI Junior Associate that is already happened. My answer is, this VRS scheme will be open from 1st December to 28th February. That means the process completion may be around March. So naturally, this will have impact on the vacancies of 2021, not on the vacancies of 2020, which is already announced and process is going on. Second question asked is whether this VRS will be extended to public sector banks and what will be its impact on IBPS vacancies. In earlier videos, I have also said whatever happens in State Bank is ultimately replicated by other banks. So from historical point of view, this always happens. In most of these steps, especially in banking industry, the lead is taken by SBI. And once it is implemented by SBI, other banks normally copy the similar model or sometime improved model after that, after seeing the experience of State Bank. So State Bank is always front runner. They always initiate things in banking industry. And these are usually followed by public sector banks always. So, the moment SBI has come out with any scheme which is on tap means which is regular for years together, means every year people will be able to avail this facility during these 3 months. So, naturally, this is becoming part of a facility. Once it is becoming part of a facility, naturally the facility will be extended to other banks also. So from that we can easily infer that it will definitely go to the public sector banks. They will also implement it and vacancies rise may happen in public sector banks also. Another question and the aspect is, if they are giving VRS, why they will take again? Why can't they manage by the technology? It is very obvious. If they are going for VRS, the intent is to reduce the staff. But does not mean reduction 100%. This fine difference we have to understand. Say they offer VRS and 10,000 people come forward to take it. It is not a figure, it will happen. Okay? Some people are confusing, sir, you are saying too high a figure. I am simply giving an example. It can be 1,000, it can be 2,000, it can be 5,000, 10,000, nobody can estimate. More than 30,000 people are eligible. Now, how many people opt out of it, nobody can comment. But I am taking an example. Example means, say if 10,000 people opt for it. Because this is what I feel, this can be a figure. But it can be less than this, more than this. For simplicity, we are taking 10,000. But can an organization manage without 10,000 staff? Already there is shortage of staff in branches. So what bank does is, after VRS, they don't replace 10,000 by 10,000. They may replace 5,000 people, 6,000 people out of 10,000. That means still there is a reduction of 4,000 staff. And that work may be assigned to technology. That means after VRS, there will be combination of technological advancement as well as manpower requirement. And even type of manpower may be different. This can happen.
That means they may not take all the 6,000 as clerk or PO. They may take IT officer. They may take experienced people. That is up to SBI to decide. But whatever will happen, it will create vacancies. That is the concept we have to understand. अब यही बातें हम हिंदी में करें। SBI VRS को लेके हमने कुछ वीडियोस डाली हैं पिछले दिनों में, उसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है, वो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, तो पूरा व्यू लेने के लिए सारी वीडियोस आप जरूर देख लें। अब एक प्रश्न ये आ रहा है कि सर जो आपने ये बताया कि SBI में ये जो VRS है इससे वैकेंसीज जो खाली हो गई, क्या ये जो अभी चल रही है सिलेक्शन इसी में जुड़ जाएंगी SBI जूनियर एसोसिएट 2020 वाले में? नहीं, ऐसा नहीं संभव। क्यों नहीं संभव? क्योंकि ये जो आपकी स्कीम है ये 1 दिसंबर से 28 फरवरी तक लागू है। पहले लोग अप्लाई करेंगे, फिर मार्च तक ये आप समझें कि ये कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इन्होंने टाइमिंग ऐसा रखा कि फाइनेंशियल ईयर एंड होने से पहले कंप्लीट हो जाए काम, और हर साल ये अवेलेबल होगी। तो जो इसका इम्पैक्ट आएगा वो 2021 की वैकेंसीज पे आएगा, क्योंकि फरवरी तक लोग कंप्लीट करेंगे एप्लीकेशन, मार्च तक हो सकता है ये दे दें लोगों को VRS, तो उसके बाद कैलकुलेट करेगा बैंक कितने उसके रिप्लेसमेंट चाहिए, 50% चाहिए, 60% चाहिए, 70% चाहिए, 80% चाहिए। आज की पॉलिसी स्टेट बैंक की है वो 80% रिटायरमेंट को रिप्लेस करता है। तो जो मैंने आपको एक आंकड़ा दिया वो ये नहीं है इतना हो जाएगा, नहीं नहीं, ये आपने गलत नहीं समझना। मैंने आपको ये बताया कि 30,000 लोग एलिजिबल हैं, और मान लो 10,000 लोग ले लेते हैं, मैंने वर्ड यूज किया मान लो, एक हमने एग्जांपल लिया, वो फिगर 8,000 भी हो सकती है, 10,000 भी हो सकती है, 12,000 भी हो सकती है, 4,000 भी हो सकती है, 2,000 भी हो सकती है, वो तो जितने लोग अप्लाई करेंगे तभी पता लगेगा। एक है एलिजिबिलिटी, एक है अप्लाई करना, एक है अप्लाई करने के बाद ऑर्गेनाइजेशन का डिसाइड करना कितने लोग हम और लेंगे और कितने हम टेक्नोलॉजी से काम चलाएंगे। तो इस बात को समझना, वैकेंसीज तो इससे आएंगी आएंगी ना, और कितने परसेंट आएंगी वो एक अलग चीज है। तो जो VRS आ गई आपकी, VRS से लोग चले गए, उसको उन्होंने रिप्लेस करना है टेक्नोलॉजी से और ह्यूमन पावर से, दोनों का कॉम्बिनेशन होगा। ऐसा कभी नहीं होता सिर्फ मशीनें उसकी जगह ले लेंगी, मशीनों से बैंक नहीं चलते हैं। 10,000 लोग अगर मान लो चले गए तो आप लगता है आपको 10,000 लोगों के बिना बैंक चल जाएगा? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं चल सकता। तो हमें ये चीजें समझनी है। दूसरा क्वेश्चन लोगों का ये आ रहा है कि क्या ये पब्लिक सेक्टर बैंक पे भी लागू होगा? देखो, जो प्रथा है बैंकिंग इंडस्ट्री की वो ये है कि कोई भी इनिशिएटिव है वो पहले स्टेट बैंक लेता है। स्टेट बैंक एक तरह का लीडर बैंक है इनिशिएटिव लेने में, तो जब वो चीज कामयाब हो जाती है स्टेट बैंक के अंदर, फिर उसको दूसरे बैंक सेम मॉडल को या इम्प्रूव करके उस मॉडल को अपने बैंकों में लागू कर लेते हैं। तो अगर ये चीज स्टेट बैंक में सक्सेसफुल हो जाती है तो पब्लिक सेक्टर बैंक में वो आएगी आएगी, पर ये कब आएगी? नेचुरली ये लेट आएगी, पहले स्टेट बैंक में होगी फिर दूसरे बैंकों में होगी, और जब वो होगी तो नेचुरल है वो IBPS की वैकेंसीज को भी अफेक्ट करेगी। तो ये मेरी क्लैरिफिकेशन थी, इसको ध्यान से समझने और पूरी बात समझने के लिए जितनी भी वीडियोस हैं, जो ऑलरेडी 4 वीडियोस हैं, उसकी प्लेलिस्ट को पूरा देखिए आप। जब आप उसको देखेंगे तब आपको ये लिंक समझ आएगा, क्योंकि जो आदमी खाली एक ही वीडियो देख रहा है उसको लिंक समझ नहीं आ रहा है, और फिर उसके मन में जिज्ञासा पैदा होती जा रही है। सारी वीडियोस देखिए, क्योंकि इतने गहन विषय है ये, एक ही वीडियो में कवर नहीं हो सकता, और जैसे जैसे आपकी प्रश्न आ रहे हैं हम उसको कवर कर रहे हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल।